दोस्तों, दुनिया के सबसे बड़े कुत्ते जिनकी हाइट जानकर आप लोगों को भी हैरानगी होगी। नंबर 1, तुर्किश कंगल। ये कुत्ते दुनिया की डॉग लिस्ट में सबसे बड़े कुत्ते हैं और ये कुत्ते बहुत ख़तरनाक होते हैं और इन कुत्तों के जबड़े सब कुत्तों से मजबूत हैं। अगर ये अपने जबड़े में कोई चीज़ पकड़ लें तो नामुमकिन ही है कोई छुड़वा सके। अगर इन कुत्तों की हाइट की बात की जाए तो 30 से 34 इंच है और वज़न 50 से 60 केजी है। नंबर 2, द ग्रेट डेन, जिन्हें जर्मन मास्टर भी कहा जाता है। इन कुत्तों की हाइट 32 इंच होती है और अगर ये 2 पाँव पे खड़े हो जाएं तो एवरेज इंसान से बड़े नज़र आते हैं। ये कुत्ते देखने में ख़तरनाक नज़र आते हैं लेकिन हकीकत में ये मासूम हैं। नंबर 3, आयरिश वुल्फ फाउंड। ये कुत्ते भी दुनिया की डॉग लिस्ट में सबसे बड़े कुत्ते हैं और इनकी हाइट 26 से 32 इंच है। ये कुत्ते वैसे तो सुस्त होते हैं लेकिन बहुत तेज़ भागते हैं।